So there are a lot of questions from our fans also, because when we put it on social media yesterday कि गाने में होली खेली है, कभी होली में छोटे-छोटे romances हुए हैं क्या आपके? होली पे तो यार I think होली बड़ा romantic festival भी है. एक तो सब इतने पुते हुए होते हैं ना कि सब थोड़े free भी होते हैं कि चलो यार कौन पहचानेगा. Especially in a small town होली, you know, मतलब it is a very good time to hang out with your friends and get to meet new people. I think people are more open and up and about and more welcoming on Holi. Yeah. Festival. It's a good way. Nikita, has it happened to you that some guy is like waiting ki aayegi to rang lagaunga? Ye wala feel hai, that initial romance phase, you know, when you're attracted to somebody, you kind of wait color lagane ke liye. I think uska next stage hota hai when you become very comfortable with somebody and fir aap unke saath jungli wali holi khelte ho, unko aise kichar vichar feke kuch bhi feke. I think that also happens a lot on holi, but that is the beauty of the festival. It's like a mix of, you know, it's a mix of, as he said, it's fully colorful. It's got all of these emotions involved, and that's why it's such a beautiful festival. Aap logo ke liye wo kya tha, wo moment when you knew ki ye song, this song can go somewhere, which it already is. In fact, you know, you just spoke about it. I really loved how we shot the holi sequence. Like, if you ask me, in the entire song, that is my favorite chunk. Okay, aur Jubin, aapke liye? To bahut samay se na aisa holi ka mahol bana nahi tha kisi gaane mein. Bahut samay se, I think Balam Pichkari mein unhone kill kill kara tha holi ko. Aur uske baad fir maine khud bhi do teen gaane kare holi ke. Ji. Par wo ऐसा माहौल नहीं बन पाया, मतलब इतनी सेलिब्रेटरी जो वाइब आती है वीडियो के एंड में वैसे नहीं बन पाया. क्विकली मैं आपको फैन क्वेश्चंस पहले खत्म कर लेता हूँ. किसी ने पूछा कभी शादी में सेटिंग हुई है क्या? कभी कोई शादी में आपकी सेटिंग हुई है क्या? No, not happened with me. शादियों में यार हम जाते हैं स्टेज से बैक स्टेज से होटल से बैक स्टेज से स्टेज. देयर इज नो स्कोप फॉर सेटिंग. अपने स्पेयर टाइम में आप लोग क्या करना पसंद करते हैं? जुबिन, आई नो यू प्ले अ लॉट ऑफ वीडियो गेम. वाओ मैन, kind of just read it. अभी बिल्कुल उसने लगाया ही था टेलीविजन पे वीडियो गेम में से करके. What are you playing these days, if I may ask? There's this really cool game called Elden Ring. Very, very, very good. Mythological game. I love mythology, so I love being there sometimes. And Nikita, what do you do? Spare time, I love watching films. That's one of the things I really enjoy doing. Apart from that, I love playing these maths puzzles. Sudoku, Kakuro. I always have a book in my bag if I'm traveling or if I'm sitting idle anywhere. Question number two from Sonu is, are you guys single? क्योंकि आप लोग के तो बड़े वो dating वाली वो marketing चली थी ना कि बड़े हम तो date पे जा रहे हैं, हम शादियां कर रहे हैं. नहीं, marketing नहीं चली थी वो. Marketing नहीं चली थी, वो चलाई गई थी. अच्छा. चलाई गई थी वो. Fans believe करना चाहते थे, हम तो coffee पी रहे थे. No, of course, I'm totally with Jubin on this. I told you, in fact, it escalated quickly and to another level. Shaadi waadi tak logon ne baat pahuncha di. So, it was very scary. But theek hai, video ke liye ho gaya to kuch nahi bole hum log bhi. Aapka special attention paane ke liye kya karna hoga? Nikita ko pucha hai. Some really difficult yoga pose. Achha. Yeah, which because I keep scrolling through that, and agar mujhe kuch aisa dikhta hai to main pura uske upar jaake study karti hu. So yeah, if somebody does that, suddenly I'll give all my attention to it. You like maths and yoga, you're like very difficult to please. Ye mujhe pata chalega. Out of league, thank you so much. It's a disclaimer for all the men there. जुबिन की, जुबिन आप निकिता के बारे में और निकिता आप जुबिन के बारे में एक अनोइंग हैबिट बताइए. एक, शी इज नॉट अनोइंग एट ऑल, शी इज अमेजिंग, शी इज द स्वीटेस्ट पर्सन. ही इज बीइंग वेरी स्वीट, ही इज बीइंग वेरी स्वीट. नो आई रियली मीन इट, आई थिंक शी इज अमेजिंग, शी इज अ गुड लिसनर, फिर शी इज अ गुड टॉकर आल्सो, शी इज अ गुड, शी इज अ वेरी गुड कंपनी. दिस इज सच अ नाइस आंसर. I'm framing it, framing this answer if that's possible. Nikita, now you have to give us some juice. Ye to bahut, to Jubin hai bhi aise ekdam. He is like that. You know, sir, this is his annoying thing. He's too calm and nice every time. Like every time, he's always so calm. I do he's remember so calm, even on sets. Like sometimes, you know, I get very like I'm always like, oh my god, this is stressful and all. This guy's
forever calm, like forever. He's got this perpetual face जिस पे लिखा होता है कि मुझे किसी बात का स्ट्रेस नहीं है. मुंबई में फेवरेट प्लेस टू ईट स्पेशली रोड साइड हो तो कोई तो बताएं. आई थिंक आई स्टिल मिस द बड़े मियां रोल्स दैट यू गेट इन कोलाबा. The roadside bade miya, I don't know if you know about it, Kulaba. Of course, why near Gateway. Yes. We will send some across to you. I don't mean that way. I'm just saying that is still my favorite. आप खाते भी नहीं हो गए ना, like you guys have to watch, like you guys have to look like a geometrical figure, तो आप लोग बिल्कुल ही कुछ खाते. Honestly, उसको खाए हुए अच्छे खासे 6-7 साल हो गए, but yeah, I do miss that. लोखंडवाला में एक चाट की दुकान है. अच्छा. लोखंडवाला मार्केट में. अच्छा. वो इतनी बड़ी तो मैंने कभी पतीला भी नहीं देखा जितने गुला क्या बोलते थे पानी गोलगप्पे. निकिता करेक्टेड नहीं कर रहा, मैंने गोलगप्पे बोल दिया. नो इट्स पानी. नो बॉम्बे. या करेक्ट, बॉम्बे पानीपुरी. पानीपुरी एंड गोलगप्पा. क्विक शादी रैपिड फायर लास्ट सेगमेंट फॉर यू गाइस. लेटेस्ट किसकी शादी में नाचे हो एकदम पागलों की तरह की, मतलब आई जस्ट पुट माय हेड डाउन एंड in your both your case you guys can put their hair down. Nikita dikha do. I have attended a friend's wedding jahan par I went that crazy ki maine dhol walon se dhol lekar dhol baja baja ke I have danced, so yeah. That's very recent. Jubin aapne kiya ye kabhi thoda crazy ho gaye bilkul hum barat mein nachte hue? Mere bhai ki shaadi thi abhi ek 7-8 9 mahine pehle. Haan ji. तो मी एंड माय ब्रदर जस्ट टू ऑफ अस, बाकी सब बहुत कम एनर्जी में थे. हम दोनों ही कुछ ज्यादा एनर्जी में थे, दूल्हा और दूल्हे का भाई. एंड हमने कुछ ज्यादा ही पार्टी कर ली, मतलब इन द एंटायर एल्बम ऑफ द वेडिंग इफ यू ओपन दैट डेज एल्बम बोथ ऑफ अस लुक रियली समथिंग दैट वी डोंट वॉच अगेन एंड अगेन. मतलब काफी पार्टी ना, ऐसा नहीं करूंगा कभी. किसी शादी को कभी आप लोगों ने गेट क्रैश किया है? No, not yet. I think too nice to do that and so scared. मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है. I have a very very interesting story. So yes. When I was little, yeah, I was a mad foodie and yes. I used to have a German shepherd called Bosco. Okay. तो मेरा जो घर था देहरादून में, मेरे घर के पास एक वेडिंग पॉइंट होता था, राधा मोहन वेडिंग पॉइंट. तो वहां पर अब क्या होता था, यूज्ड टू बी फूडी. अब मुझे बचपन में मम्मा ने थोड़ा सा रिस्ट्रिक्शन लगा दी थी कि यार अभी 8 पराठे क्यों खाएगा यार, 3 खा ले नॉर्मल लोगों की तरह. तो क्या करता था मैं, शाम को कुत्ता घुमाने जाता था और राधा मोहन वेडिंग पॉइंट वहीं बाहर अपने कुत्ते को बांध देता था और अंदर से खाना वाना लेकर के आता था. अपने लिए भी लाता था, उसके लिए भी लाता था, फिर हम दोनों खाना वाना खा के शाम को घर आ जाते. मैं बोलता था नहीं मम्मा पेट भरा हुआ, डिनर नहीं करना. I got caught also in that process. So yeah, I have literally crashed many weddings when I was little. अब पकड़े गए तो मतलब एकदम ऐसे चप्पल पिटाई हुई है क्या आपकी? बहुत ज्यादा यार, मैं बहुत पिटा हूँ बचपन में. क्या बात कर रहे हो, अभी सुधर गया हूँ शायद मैं इतना ज्यादा. आई थिंक हमारी जनरेशन ऐसी है कि सब पिटे हैं as kids. मैं भी बहुत पिटी हूँ, तो वी ऑल हैव. नहीं मैं पढ़ाई करता था तो पिटता नहीं था, कभी कोई जिद कर ली तो उसके लिए मैं पिटता था, बट आई कांट इमेजिन द टू ऑफ यू डूइंग मस्ती लाइक व्हाट आई एम सीइंग राइट नाउ टू गेट यू नो पिट गए. मस्ती से ज्यादा आई रिमेम्बर आई यूज्ड टू गेट पिटाई फॉर मार्क्स लाइक फॉर एकेडमिक्स कि व्हाई आर यू नॉट फर्स्ट और सेकंड इन क्लास, उस पे मेरी बहुत पिटाई होती थी. जुबिन आप कैसे थे पढ़ाई में, कैसा लगता है आपको? मुझे ऐसा लग रहा है ठीक थे आप, ऐसा नहीं कि कोई ऐसे लटक लटक के पास हो रहा, ऐसा नहीं था. मैं अच्छा नहीं था पढ़ाई में, मतलब आई वाज गुड एट म्यूजिक. आई टॉप्ड इंडिया इन बोर्ड्स इन म्यूजिक, बट बाकी अकाउंट्स में सब में 30-40 नंबर, 40-35-40-50-35-40-50. इंग्लिश में अच्छा था और इसमें अच्छा था, क्या बोलते हैं म्यूजिक. जुबिन मुझे ना आपसे गवानी है गाने की एक दो लाइन, बड़ा आप खा रहे हो साथ में तो आई डोंट नो इफ इट्स. नहीं कोई चक्कर नहीं, खा तो चक्कर नहीं. एक आध लाइन गाते हैं, एक दो बार क्वेश्चन करते हैं और फिर दुकान बंद करते हैं. निकिता कैन जॉइन इन बाय द वे. ओह नो सिंगिंग, यू आर गोना गेट अ क्लैप फ्रॉम मी. ओके, इफ आई स्टार्ट सिंगिंग ऑल योर व्यूअर्स आर गोइंग टू जस्ट एग्जिट द वीडियो.
बारिशों का वो महीना भूल पाएंगे कभी ना, बारिशों का वो महीना भूल पाएंगे कभी ना, जुल्फ से जब पानी झटका जून के, हाय ऐसी खूबसूरत भूल बैठे हम शराफत, लौट आई पागल इश्क था जहर चढ़ गया था, इश्क था जहर चढ़ गया था, होश में आज तक आना पाए, मस्त नजरों से अल्लाह बचाए, हुस्न वालों से अल्लाह बचाए, आशिकी कातिलों की गली है, आशिकी कातिलों की गली है, जीते जी कोई वापस ना आए, मस्त नजरों से अल्लाह बचाए, हुस्न वालों से अल्लाह बचाए। क्या बात है, बहुत बढ़िया। इफ यू अगर आपने ध्यान दिया हो, मैं और निकिता दोनों माइम कर रहे थे व्हाइल यू वर सिंगिंग द सॉन्ग, बिकॉज़ आई डिड वांट टू रुइन इट, आई डिड नॉट वांट टू रुइन इट। बहुत प्यारा गाना है, ही सिंग्स इट वेरी वेल, सो माइम इज द बेस्ट। सो लास्ट क्वेश्चन, क्योंकि आप लोग बहुत प्यारे लगे हो वीडियो में एक साथ, जब घर वाले शादी का पूछते हैं तो आप दोनों का पेटेंट जवाब क्या होता है अपने अपने घर पे? माइन इज जब भी होगी आपको सबसे पहले पता चलेगा। मैं बोलता हूँ कि मेरी खुशी से कुछ प्रॉब्लम है। सवाल का सवाल मैं कहता हूँ मैं खुश, अच्छा नहीं लग रहा आप लोग को मेरी शादी का? नहीं, बहुत ही अच्छा लगा, हम बड़े खुश हुए आपसे मिलके। यू गाइस हैव डन सच अ फैब जॉब, और आप लोग बहुत ही यू नो यू गाइस आर गोना गेट इवन मोर सोरिंग व्यूज, और जरूर से जो है ऐसे ही हमारे साथ जुड़ते रहे, कीप मेकिंग सच ब्रिलियंट कंटेंट, और रेड एफएम से जुड़ते रहे, एंड थैंक यू सो मच फॉर गिविंग योर टाइम एंड द लिसनर्स के क्वेश्चन जो आप लोगों ने आंसर किए।